को एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ। जैसे बहुत से लोगों का सवाल रहता है कि 102 पे जाए 103 पे जाए। कैमरामैन फोकस करो। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू योर ओन यूट्यूब चैनल जिसका नाम है अश्मी शर्मा व्लॉग्स। एज यू कैन सी, आप लोगों ने थंबनेल देख ही लिया है कि आज का टॉपिक किस चीज़ के ऊपर होने वाला है। वो होने वाला है हमारी दोनों जीटी के एग्जॉस्ट को स्वैप करने के रिगार्डिंग। वो क्यों होने वाला है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, सो स्टे ट्यून। तो ऑलराइट गाइज, जो रीज़न है हमारा बेसिकली इसको स्वैप करने का, वो दो रीज़न है। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, जो हमारी 2023 वाली जीटी हमारे भाई की जीटी थी, इसमें 103 का एग्जॉस्ट लगा हुआ है। उसमें क्या क्रैकर्स नहीं आ रहे थे, तो हमने जैसे ये चेकआउट करना है कि अगर 102 उसमें लगा दे तो आवाज़ आती है नहीं आती। और सेकंड क्या है, मेरे को भी एक एक्सपेरिमेंट करना था। 1-1.5 साल हो गया मुझे यूज़ करते हुए। अगर मुझे अच्छा लगा पर्सनली तो मैं भी अपग्रेड कर लूँगा। तो ऑलराइट गाइज, अब जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये वाली जो जीटी है हमारी 2023 वाली जीटी है जिसमें 103 लगा हुआ था। ये मेरी 2022 वाली जीटी जिसमें 102 लगा हुआ था। अगर आप फ़र्क देख पा रहे होंगे, अभी इसमें हमने क्या है ना, इंस्टॉलेशन हमने कर ली ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, इसलिए इसमें अब हम लगा चुके हैं 103 और इस वाली में हम लगा चुके हैं 102। ठीक है, अब मैं आप लोगों को एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ। जैसे बहुत से लोगों का सवाल रहता है कि 102 पे जाए 103 पे जाए, तो आप कोई भी एग्जॉस्ट अगर ले रहे हो ना, एक्सेप्ट दैट इन दोनों के अलावा रेड रूस्टर या मोटो टॉर्क, तो एक 3 चीज़ का बेसिकली ध्यान रखना होता है अपने को। वो मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट इलैबोरेट करूँगा। फर्स्ट पॉइंट जो रहता है वो है एस्थेटिक। अपने देखो, हर किसी को इस टाइप का एस्थेटिक पसंद आता है, किसी को इस टाइप का एस्थेटिक पसंद आता है। सेकंड रीज़न जो होगा, इसको पॉइंट वाइज हम अलग अलग इलैबोरेट करेंगे। पहले 3 पॉइंट बता देता हूँ। सेकंड जो होता है अपना लाउडनेस, ठीक है, और थर्ड जो है अपना बेसीनेस। तो तीनों चीज़ों को मैं बताता हूँ किस टाइप का हम इलैबोरेट करेंगे। पहला, अगर आप देख पाओ, मेरे को यूज़ करते हुए हो गया अपने इसको 102 का अप्रॉक्स 1 साल या 1.5 साल बोल सकते हो। ठीक है, तो मेरे को जो मेन रीज़न था ना ये लेने का, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता देता हूँ, इससे बेटर उस टाइम कोई एग्जॉस्ट था नहीं। ठीक है, रेड रूस्टर थे, बट रेड रूस्टर में मैं क्यों नहीं किया, मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था। क्योंकि अगर देखो, अभी हम चला के आए हैं अप्रॉक्स इसे 10 से 15 किलोमीटर। अभी मैंने इसमें हाथ रख लिया है, गर्म है बट ये हार्म नहीं कर रहा मेरे हाथ को बिल्कुल भी। उसका रीज़न क्या है, एसएस में ये है और ऊपर से मैट फिनिशिंग में है। और अगर मैं बात करूँ 103 की, है ये भी सेम मटेरियल, बट डिफरेंस क्या है, इसमें ग्लॉसीनेस दे दिया हुआ है, तो देखने में थोड़ा अच्छा लगता है यार। अगर उसके कंपैरिजन में बोलूँ ना, तो देखने में अच्छा लग रहा है। तो मटेरियल दोनों का सेम है, डिफरेंस क्या है, ये ग्लॉसीनेस में, वो मैट में। ठीक है, पहला पॉइंट तो यहाँ क्लियर हो जाता है। तो ऑलराइट गाइस, जैसे कि सेकंड पॉइंट में बोल रहा था लाउडनेस का। ठीक है, अब जैसे 102 है, अब हम पहले इसी की बात कर लेते हैं। ठीक है, अब 102 में जो है ना, अगर आप लोगों ने मेरी इतनी वीडियोस देखी हैं, इसमें लाउडनेस ज़्यादा है बट बेसीनेस थोड़ा सा कम है। तो सेम अलग अलग कंपनी के अलग अलग जितने भी आते हैं ना, हर मॉडल पे वेरी करता है। गुरु सेवक में जैसे आवाज़ ज़्यादा आती है, ठीक है, 103 आपको सुनाई तो उसमें बेसीनेस हल्का सा ज़्यादा आता है। तो सेम एज इट इज़ इसमें आता है। रेड रूस्टर, इनमें क्या है, लाउडनेस ज़्यादा है बट बेसीनेस कम है। ठीक है, तो अगर किसी को लाउडनेस ज़्यादा चाहिए तो इसको प्रेफरेंस करें। एक्सेप्ट तीसरा पॉइंट जो था हमारा बेसीनेस, तो बेसीनेस किसी को चाहिए ना विद लाउडनेस, तो वो इस पर जा सकता है। ये वन ऑफ द बेस्ट लगे मेरे को अभी तक। ठीक है, क्योंकि अभी यूज़ कर रहा हूँ मैं मैंने एक्चुअली हमें स्वैप किए हुए इसको अप्रॉक्स 3 से 4 दिन हो गए हैं। तो रेगुलर बेसिस पे यूज़ कर रहा हूँ मैं। 40-50 किलोमीटर तो यूज़ कर ही लिया हुआ यार। तो मुझे फील होता है, मतलब इसकी लाउडनेस भी और बेसीनेस भी। तो इस पे भी आप जा सकते हो। अब जैसे गुरु सेवक के आते हैं, गुरु सेवक में सिर्फ आवाज़ ही आवाज़ है यार, उसमें ना मतलब वो मतलब बेस ही बेस है, आवाज़ नहीं है। तो और ऊपर से देखने में भी ना वो काफ़ी बड़ा, मतलब क्या बोलूँ उसको, बड़ा बल्कि सा लगता है। अभी आप कभी भी एग्जॉस्ट लेना चाहो, मैं ये नहीं आपको बोल रहा 102 लो 103 लो, किसी को रेड रूस्टर समझ आते हैं, XYZ जो भी ब्रांड आप लेना चाह रहे हो, तो 3 फैक्टर में ही आप ले लोगे। ये जो 3 पॉइंट मैंने बताए, अब बाकी आपके ऊपर है। बाकी एक चीज़ मैं बता देता हूँ, इसको जैसे मैंने बताया 1.5 साल मुझे हो गया यूज़ करने। अगर आप इसे ध्यान से पास से देखोगे ना, तो इसमें स्क्रैचेस इतने हैं ना मेरे भाई, दूर से कोई बता ही नहीं सकता इसमें स्क्रैच लगे हुए हैं। 2-3 बार तो ये गिर भी चुकी है, फिर भी ना मतलब इसकी क्वालिटी जो है ना, लिटरली मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा किसी की भी, बट स्टिल मैं यूज़ कर रहा हूँ इसलिए आपको बता रहा हूँ। इसकी ड्यूरेबिलिटी इतनी अच्छी है, इसमें नॉट अ सिंगल डेंट आया है। अभी हमने कल परसों इसमें जब एग्जॉस्ट स्वैप करे ना भाई, नीचे रस्ट लग गया था, तो मानोगे नहीं। यहाँ देखो, ये ठोका है उसने ना स्क्रू ड्राइवर लगा के और हैमर से, ये हल्के हल्के डेंट आए हैं इतना ठोकने के बाद भी। तो मतलब पॉइंट ये है कि इसकी ड्यूरेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है। ऑलराइट गाइस, अब आते हैं मेन मुद्दे पे जिसके लिए वीडियो बनाई है। जैसे 3 से 4 दिन हो गए मुझे इसे यूज़ करते हुए एग्जॉस्ट को, और मैं अपना ओपिनियन बताता हूँ। हमारा जो मेन प्रोस्पेक्टिव था ना इसे चेंज करने का, वो था इसमें क्रैकल्स नहीं आ रहे थे। मतलब 2023 वाली जीटी में
103 लगा के क्रैकर्स बिल्कुल नहीं आ रहे थे। बेसीनेस आ रहा था पर क्रैकर्स नहीं आ रहे थे। तो हमने जब स्वैप करे ना उसके बाद क्या है, मेरी 2022 वाली में क्रैकर्स तो आ रहे हैं नो डाउट, इसमें भी आ रहे हैं और इवन लाउड आ रहे हैं। आपको बताऊँ अगर मैं कंपैरिजन करूँ ना अपनी 102 से तो 103 में ज़्यादा आ रहे हैं बट इसमें नहीं आ रहे हैं। अब टू बी ऑनेस्ट हमें रीज़न नहीं पता क्या है, मे भी हो सकता है हमारा BS6 हालांकि है दोनों BS6, पता नहीं इन्होंने 2023 वाली में क्या वो करा है, वो भी हम सर्विस सेंटर जाएंगे उसके बाद देखेंगे क्या है। बट अभी तो फ़िलहाल नहीं आ रहे हैं, आ भी रहे तो बहुत ज़बरदस्ती वाले आ रहे हैं। उसका भी मैं डेमो आपको दिखाऊंगा, एक छोटा सा फ्लाई वाई दूंगा तो आपको उसी में पता चल जाएगा, ठीक है। और सेकंड मैं अपडेट करूंगा नहीं करूंगा वो आगे अपकमिंग वीडियो में बताऊंगा आपको, ठीक है। 103 एग्जॉस्ट के साथ अब सुनाता हूँ क्रैकल्स और कितने लाउड क्रैकल्स हैं वो सुनाता हूँ आपको। आ जाओ कैमरामैन फोकस करो। ऑलराइट गाइस, आपने आवाज़ सुन ली, ठीक है। अब मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, बहुत से बंदे बोलते हैं यार आवाज़ नहीं आ रही है, इतने लाउड होते हैं। भाई कैमरे में इतनी आवाज़ नहीं आती, ईयरफोन लगा के सुनना तो आपको एग्जैक्ट क्रैकर्स की आवाज़ पता चलेगी। और प्रैक्टिकली बताऊं वीडियो से ज़्यादा लाइव ना बहुत ज़्यादा लाउड है, लिटरली बता रहा हूँ, वो भी आपको इसमें पता चल जाएगा। अब मैं सुनाता हूँ इसकी आवाज़, ठीक है। इसमें देखना आप ज़बरदस्ती वाले कैसे होते हैं। ऑलराइट गाइस, दोनों के फ्लाई बाय आपने सुन लिए, एक में क्रैकर्स आ रहे हैं एक में नहीं आ रहे हैं। अच्छा एक चीज़ मैं बोलूँ, बंदों के अंदर ना बहुत बड़ा एक मिथ है कि सिर्फ ना रेड रूस्टर ही क्रैकर्स देता है, एक्सेप्टेड कोई नहीं देता, या देते हैं तो उनमें कोड 6 कराना पड़ेगा या XYZ पावर ट्रॉनिंग कराना पड़ेगा। भाई ऐसा कुछ रीज़न नहीं है, लाइव एग्जाम्पल आपको दिखा दी है। वो बाइक टू बाइक है, मेरे हिसाब से इंजन टू इंजन वेरी करता है, पता नहीं क्यों है इस वाली में नहीं दे रहे। अब इसमें कोई सा भी लगा लो, इसमें सब में आएंगे। इवन मैं बोलूँ गुरु सेवक भी लगा लेंगे ना इसमें तब भी क्रैकर्स देगी। तो ये चीज़ है। बाकी होप आपको वीडियो पसंद आई हो, अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।